Hello students, I hope you are doing well and we are also working from our home. Welcome to St. Angel's online classes. In this video, we are going to discuss a topic, parenchyma tissue, in class 9th in chapter 2 tissue. Okay student, just open your book and reach page number 57. In that page, there is a topic, parenchyma. Now, it is page number 57 and in that page, there is a topic, parenchyma. And we will start from this point. In the previous video, we have completed up to this point. Okay student, now let's start. Parenchyma is found as an important constituent of cortex, pith, mesophylls of leaves, ground tissues of petiole, pulp of fruits, endosperm and in xylem and phloem. Okay student, baat karte hain parenchyma tissue kahan kahan par paya jata hai. Sabse pehle baat karte hain ye paya jata hai aapka constituents of cortex. Constituent of cortex ka matlab ye hota hai ki ye kya hota hai, outer boundary of stem. Cortex ko kehte hain bachcho outer boundary of stem, yani ki agar maan lijiye this is a type of plant and this is a stem of plant and isme ek leaf di hui hai, this is a leaf. Aur agar hum baat kare iska jo ground hai wo this is ground and these are the roots of this plant, yani is plant ki kya hai beta, ye roots hain. Ab baat karte hain jo stem hai plant ka, is stem mein ke outer boundary mein kya hota hai aapka parenchyma tissue पाया जाता है, and this is called cortex. और cortex में आपका parenchyma tissue पाया जाता है. Cortex means outer boundary of stem. अब बात करते हैं pith. Pith का मतलब होता है center of stem, यानी कि इस stem का जो center part होता है that is called pith. और pith को हम क्या कहते हैं, center of the stem, यानी कि इस stem के center में भी आपका parenchyma tissue पाया जाता है और इसके center part को कहते हैं बेटा pith. Next आता है आपका mesophylls. Mesophylls of leaves. Mesophylls of leaves का मतलब ये होता है, mesophylls क्या होती हैं, these are type of those cells. ये क्या होती हैं, mesophyll cells होती हैं. कहाँ पाई जाती हैं, leaves में. इनका काम क्या होता है, ये contain करती हैं chloroplast को. Chloroplast को, chloroplast क्या contain करता है, chlorophyll. जो chloroplast होता है वो chlorophyll को contain करता है. अब chlorophyll क्या होता है, it is a type of green pigment. ये क्या होता है बच्चों, this is green pigment. ग्रीन पिगमेंट क्या होता है, इसका काम क्या होता है, यानी कि ये टाइप ऑफ ग्रीन पिगमेंट है जो लीव्स में पाया जाता है. उसका काम क्या होता है, ये ग्रीन कलर का होता है. इसका काम ये रहता है कि ये सोलर एनर्जी को ट्रैप करता है. सोलर एनर्जी को ट्रैप करके क्या करता है, प्लांट बनाने, प्लांट को अपना फूड बनाने में हेल्प करता है. यानी एक तरीके से प्लांट बॉडी में फूड को बनाने में ये हेल्प करता है. और ये कहाँ पाया जाता है, ये पाया जाता है मेसोफिल सेल्स में. और ये मेसोफिल सेल्स होती हैं आपकी लीव्स के अंदर, आपकी मेसोफिल सेल्स पाई जाती हैं. ओके स्टूडेंट, नाउ नेक्स्ट इज ग्राउंड टिश्यू of petiole. Ground tissue of petiole. अब अगर बात करें petiole क्या होता है, suppose this is the stem of the plant and this is the leaf. Now this part, यानी leaf और stem के बीच का जो part होता है that is called, यानी जो यहाँ से लीफ स्टार्ट होती है, ये जो छोटा सा पार्ट होता है दैट इज़ कॉल्ड पेटियोल. पेटियोल के क्या करता है, यानी कि पेटियोल के ग्राउंड को बनाने का भी क्या करता है, काम करता है. ग्राउंड का मतलब पेटियोल के बेस को बनाने का काम करता है पेरेन्काइमा टिश्यू. पेरेन्काइमा टिश्यू पेटियोल के बेस में भी पाया जाता है. उसके बाद आते हैं पल्प ऑफ फ्रूट. पल्प ऑफ फ्रूट, पल्प ऑफ फ्रूट का मतलब ये होता है कि जो पेरेन्काइमा जो टिश्यू होता है ये आपका कहाँ पर पाया जाता है, ये आपका पल्प में ही पाया जाता है. पल्प क्या होता है, इट इज़ अ टाइप ऑफ जूसी पार्ट. जूसी पार्ट ऑफ फ्रूट. ये क्या होता है, पल्प का मतलब होता है जूसी पार्ट ऑफ फ्रूट, यानी कि ये क्या करता है, ये फ्रूट के जूसी पार्ट में भी पाया जाता है. उसके बाद बात करते हैं, नेक्स्ट है एंडोस्पर्म. अगर एंडोस्पर्म की बात करते हैं, हेयर इट इज़ एंडोस्पर्म. एंडोस्पर्म का मतलब होता है ये सीड के अंदर एक लेयर पाई जाती है. उस लेयर को बनाने का काम कौन करता है, वो करता है पेरेन्काइमा टिश्यू. नेक्स्ट है आपका, और कहाँ पाया जाता है, जाइलम एंड फ्लोएम में. यानी जाइलम एंड फ्लोएम क्या करते हैं, जाइलम एंड फ्लोएम का मतलब होता है दीज आर वस्कुलर टिश्यूज़. और ये जो वस्कुलर टिश्यूज़ होते हैं ये क्या करते हैं, प्लांट बॉडी में मटेरियल को कंडक्ट कराते हैं. जैसे अगर हम बात करें जाइलम की, तो जाइलम का काम क्या होता है, ये वाटर एंड मिनरल्स को रूट से पूरी प्लांट बॉडी में ट्रांसपोर्ट करने का काम करता है. और फ्लोएम का काम क्या होता है, ये फूड एंड अदर मटेरियल को क्या करते हैं, जो लीव्स में तैयार होता है वो क्या करते हैं, उसको पूरी प्लांट बॉडी में क्या करते हैं, ट्रांसपोर्ट करने का काम करता है. ये फूड को ट्रांसपोर्ट करता है, ये वाटर एंड मिनरल को ट्रांसपोर्ट करने का काम करता है.
तो दीज आर वस्कुलर टिश्यूज़ एंड ये जो वस्कुलर टिश्यूज़ होते हैं इनकी बाउंड्रीज़ यानी इनकी जो वॉल्स होती हैं उसमें आपका पैरेन्काइमा टिश्यू पाया जाता है. ओके नाउ नेक्स्ट इज पैरेन्काइमेटस सेल मे डेवलप क्लोरोफिल एंड बिकम फोटोसिंथेटिक. सच पैरेन्काइमा इज कॉल्ड क्लोरेन्काइमा. जैसे अगर हम बात करें जो पैरेन्काइमा टिश्यू जो रहते हैं वो अपने अंदर क्या कर सकती हैं, वो क्लोरोफिल को क्रिएट कर सकती हैं, यानी कि जो पैरेन्काइमा टिश्यू की जो सेल्स होती हैं वो अपने अंदर क्लोरोफिल को क्रिएट कर सकती हैं. इट इज़ अ टाइप ऑफ ग्रीन पिगमेंट. क्लोरोफिल क्या होता है, इट इज़ अ टाइप ऑफ ग्रीन पिगमेंट, और जिसका काम क्या होता है कि प्लांट बॉडी में फूड को बनाने में ये हेल्प करता है. एंड बिकम फोटोसिंथेटिक यानी कि जब सेल में क्लोरोफिल क्रिएट हो जाता है तो सेल्स कैसे हो जाती हैं, फोटोसिंथेटिक हो जाती हैं. फोटोसिंथेटिक का मतलब क्या होता है, इट इज़ अ टाइप ऑफ रिएक्शन इन विच प्लांट बॉडी प्रिपेयर देयर ओन फूड विद द हेल्प ऑफ क्लोरोफिल. सच पैरेन्काइमा इज कॉल्ड क्लोरेन्काइमा. जब पैरेन्काइमा के अंदर क्लोरोफिल क्रिएट हो जाता है तो वो फोटोसिंथेटिक हो जाती हैं, और फोटोसिंथेटिक होने के बाद जो पैरेन्काइमा जो सेल्स होती हैं उन्हें हम क्लोरेन्काइमा भी कहते हैं, एंड दिस इज क्लोरेन्काइमा. नाउ नेक्स्ट इज हाइड्रोफाइट्स द पैरेन्काइमा मे हैव लार्ज एयर कैविटीज़. जो पैरेन्काइमा जो टिश्यूज़ होते हैं जो आपके हाइड्रोफाइट्स होते हैं, यानी कहने का मतलब जो हाइड्रोफाइट्स में आपके पैरेन्काइमा टिश्यू पाए जाते हैं उनको हम एरेन्काइमा भी कहते हैं. उनको हम क्या कहते हैं, सच पैरेन्काइमा इज कॉल्ड एरेन्काइमा. अब बात करते हैं ये जो हाइड्रोफाइट्स होते हैं ये क्या होते हैं. हाइड्रोफाइट्स का मतलब होता है दीज आर दोज प्लांट्स विच रिमेन इन वाटर, यानी कि ये आपके वो प्लांट्स होते हैं जो आपके वाटर में प्रेजेंट होते हैं. एंड इसमें जो आपके पैरेन्काइमा जो टिश्यू पाए जाते हैं उनके बीच में क्या होते हैं, लार्ज एयर कैविटीज़. लार्ज एयर कैविटी का मतलब ये आपके एयर का ऐसा पार्ट होता है, यानी कहने का मतलब टिश्यूज़ के बीच में एक ऐसा पार्ट होता है जहाँ पे आपकी क्या होती है, एयर प्रेजेंट होती है. इनमें एयर कैविटीज़ बहुत ज़्यादा प्रेजेंट होती हैं, और इस टाइप के जो पैरेन्काइमा टिश्यू होते हैं उनको कहते हैं एरेन्काइमा. नेक्स्ट इज ज़ेरोफाइट्स. ज़ेरोफाइट्स कौन से होते हैं, ज़ेरोफाइट्स आपके वो प्लांट्स होते हैं जो एक्सट्रीम कंडीशन में भी सर्वाइव कर सकते हैं, जिनको बहुत ही कम वाटर की रिक्वायरमेंट होती है, यानी जिनको वाटर की रिक्वायरमेंट कम होती है. और इस टाइप के जो पैरेन्काइमा होते हैं फॉर्म द मेसोफिल्स ऑफ द लीव्स. ये क्या करते हैं, लीव्स के मेसोफिल्स को बनाने का काम करते हैं, यानी